हाय गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। सो हम लोग उठ चुके हैं एंड परी मेरा हेयर स्टाइल कर रही है बचपन की तरह। इसको बहुत पसंद है मेरे बालों को बनाना। बहुत ज़्यादा धूप इधर आ रही है। बहुत अच्छा लग रहा है, तो दिखा दे। दिखाओ मेरा हेयर स्टाइल, दिखाओ गाइस, ये है इसका हेयर स्टाइल। इधर टेढ़ा देखो, नहीं है, इधर देखो, बन गया। अच्छा थोड़ा सा लग। टेढ़ा नहीं लग रहा है। गाइस, मेरा ट्रेंडीएस्ट हेयर पिन देख लो। उफ उफ। क्रिकेट खेलोगी? हाँ, क्रिकेट क्रिकेट चलो चलते हैं खेलने। भगा देंगे। चलो ना, सही में चलते हैं खेलने। पागल हो क्या? घर में गेम्स वाला गेम नहीं करोगी? कुछ खेलना है मुझे। अबे छोड़ो अब। सब जैसे These are girly things, you know. Boys won't understand. So dear boys, I'm sorry for this vlog. एक चीज़ दिखाती हूँ, ये देखो। मैंने अपने पुराने वॉशिंग मशीन को यहाँ पे लगा दिया है। एकदम मस्त एस्थेटिक लग रहा है ना। बाय द वे वो पुराना ही है, अभी नया नहीं आया है। उसकी क्वालिटी ख़राब हो गई थी तो मैं सोची उसको अब बाहर कर देते हैं। The next day. तो गाइज़, यहाँ पे अभी कपड़े धुल रहे हैं और हमारा ये 15 साल पुराना वॉशिंग मशीन कुछ ऐसा हो गया है कि इसको जैसे ही मैं हटाऊंगी यहाँ से, हाँ, ओह शिट, देखो इसको जैसे ही हटाऊंगी, ये देखो, ये देखो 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 क्या हो रहा है। अब इसको मुझे यहाँ पे एडजस्ट करना पड़ेगा। अरे भाई, अब लग रहा है इस वॉशिंग मशीन का टाइम आ गया है। ये एक्चुअली इसका जो ये स्विच है ये ख़राब हो चुका है। हाँ, ये ड्रेन पता है कब होता है? जब यहाँ पे आता है तब ये ड्रेन होता है और ये पूरा इधर जाता ही नहीं है। इसका टाइम आ गया है। निकल जाएगा तब वापस करना। आज ऐसा फील हो रहा है कि कितने गरीब है। आज पता चला है क्या? मतलब ऐसा लग रहा है मैं गरीबी आ पैदा रही हुई है। थी तो मैं इसलिए रो रही थी कि मैं पैदा हुई। मैं इसलिए रो रही थी, वाओ कितने गरीब थे। और तुम तो अच्छी तरह से जानती हो कि भूख और गरीबी से मरे हुए इंसान को कफन भी नसीब नहीं होता। तब से मैंने जिंदगी में सिर्फ एक ही चीज सीखी है, एक ही सबक पाया है कि दुनिया में गरीब पैदा होना कोई जुर्म नहीं, कोई पाप नहीं, मगर गरीब मरना सबसे बड़ा जुर्म है, सबसे बड़ा पाप है। ब्रावो ब्रावो। ये छोटी क्या ही बोल रही है। भारी मिस्टेक हो गया सर। मतलब आज ऐसा फील हो रहा है कितनी गरीब हूँ मैं। हाँ, बट अगर अदर साइड देखें तो यार 15 साल पहले वॉशिंग मशीन था मेरे घर पे। तो ठीक है, सह लेंगे, ये गम भी सह लेंगे हम लोग। तो सोचे थे अभी इस वॉशिंग मशीन को इस साल काम चलाते हैं, पैसे बचा लेते हैं, बट अब आदत हो चुकी है हम लोग की मशीन में धुलने की। एंड हाथ से धुलना इज टफ। मीन्स ऑलमोस्ट 2 महीने से हाथ से कपड़े हम लोग धुल रहे थे बिकॉज मशीन ख़राब हो चुका था। वो आया, पैसे लिया, बना के गया, कुछ मशीन में सही ही नहीं हुआ है। हाउ डम। और साथ में उसके सामने मैं थी। हाँ, मतलब मैं चेक कर रही थी कि वो सही बनाया है या नहीं। अब मैं क्या ही चेक करती वहाँ पे। आलस नाम की भी कोई चीज़ होती है। कॉमर्स स्टूडेंट जब चेक करते तो यही होता है। कॉमर्स वालों की तो कुछ आता नहीं है। तुम साइंस की स्टूडेंट होकर क्या ही कर ली? तुम कर ली ना। और नहीं तो क्या। इसीलिए बेसिक चीज़। सो गाइज, मैं सोच रही हूँ कि अभी कपड़े धुलते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं क्या करना है। आलस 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 आलस। हम लोग ऐसे स्टेज पे हैं कि हम सामान कुछ भी थोड़ा सा भी ख़राब होता है हम हटा देते हैं। मीन्स मैं और छोटी। हाँ, तो अब कुछ टाइम पहले मैं और छोटी हम लोग रियलाइज़ किए कि यार सामान को तब तक यूज़ करो जब तक उसका अंग अंग न निकल जाए। मीन्स फुल यूटिलाइजेशन ऑफ द रिसोर्स करना चाहिए। लाइक टेक्नोलॉजी जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, हम नए नए सामान लेके आ जाते हैं। तो हम इसीलिए वॉशिंग मशीन को बनवा लिए थे कि एटलीस्ट इस साल यूज़ कर लें, बट लेना पड़ेगा नया। ऐसे काम नहीं चलेगा। ये देख पानी चू रहा है, देख रहे हो। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग की वजह से। सो आज हम लोग का बहुत ही लेजी डे है। इतना काम कर रहे हैं।
मतलब काम बहुत किए हैं सुबह से बैठे नहीं, अभी तो बैठ रहे हैं। बट अरे सुबह गए रहे थे अस्पताल, रहमदुलिल्लाह। तुम क्या किए हो? सो गाइज अब मैं जा रही हूँ थोड़ा और काम करने, फिर पानी उसके का बाद चैलेंज नहीं करोगी? नहा वहा के मिलते हैं आपसे। बोल दो नहाओगे? हाय, बोल दो हाय, से हाय परी।